जानवरों की दुनिया रहस्यों से भरी हुई है। आपको जानकर हैरानी होगी कि चीता दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर है, जो कुछ ही सेकंड में 120 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ सकता है। ऑक्टोपस के 3 दिल होते हैं और उसका खून नीला होता है। जिराफ की जीभ लगभग 45 सेंटीमीटर लंबी होती है, जिससे वह आसानी से पेड़ों की ऊंची पत्तियां खा लेता है। हाथी कभी कूद नहीं सकते, लेकिन उनकी याददाश्त बेहद तेज होती है। डॉल्फिन इंसानों की तरह अपना नाम पहचान सकती है। वाकई एनिमल किंगडम अद्भुत चमत्कारों से भरा है। आगे इसी तरह की फैक्ट जानने के लिए वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।